बहुत समय पहले की बात है। एक प्यारी सी बस्ती में गोरी कवि रहती थी। उसका रंग काला था, लेकिन उसके सपनों में चमक थी। मैं तो बस गोरे कौवे से शादी करूंगी, गोरा चमचमाता दूल्हा। लेकिन किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। गोरी कवि की शादी एक सीधे सादे प्यारे से पर काले कौवे से हो गई। कालू कौवा। हाय रे मेरी किस्मत, ये कैसा गोरा दूल्हा है। अरे गोरी, प्यार रंग नहीं देखता। समय बीता और गोरी कवि माँ बनी। उनके घर एक प्यारा सा बेटा आया, नाम रखा जगू। हाय, मेरा बेटा भी पूरा काला है। दूसरे पक्षियों के बच्चे देखो, गोरे गोरे चमकते हैं। अरे गोरी, हम कौवे हैं, हमारे बच्चे तो काले ही होंगे ना। अपने बेटे से प्यार करो, रंग से नहीं। लेकिन गोरी कवि ने सोच लिया था, चाहे जो हो, मेरी जगू की शादी किसी गोरी कवि से ही होगी। जगू बड़ा हुआ। अब वो खूब सज धज कर ऑफिस जाया करता था। ऑफिस में जगू की मुलाकात हुई एक प्यारी चुलबुली सी काली कवि से। नाम था चिक्की। पहली नजर में ही दिल दे बैठा जगू। अरे जगू जी, आज फिर टाइम से पहले आ गए। अरे नहीं नहीं, काम का बहुत प्रेशर है। धीरे धीरे दोस्ती प्यार में बदलने लगी। लेकिन जगू जानता था, माँ तो कभी भी काली बहू को मंजूर नहीं करेगी। जगू रोज सोचता, कैसे माँ को मनाऊं, कैसे बताऊं। डरो मत, मेरे पास एक जबरदस्त आइडिया है। हम इतना मेकअप करेंगे कि मैं एकदम गोरी कवि लगूंगी। क्या सच में? काली कवि ने खूब सारा मेकअप किया, इतना कि खुद को भी आईने में पहचान ना पाए। जगू उसे माँ के पास ले गया। हाय राम, यही तो थी मेरी सपनों की बहू। कुछ तो गड़बड़ है, पर चलो, गोरी खुश है। शादी धूमधाम से हो गई। बस्ती में नाच गाना, ढोल नगाड़े बजने लगे। देखा, अब हमारी नस्ल सुधरने वाली है। कालू कौवा, देखते हैं कब तक टिकता है मेकअप। एक दिन पूरा परिवार नानी के घर जा रहा था। रास्ते में अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। बारिश में सब भीग गए और काली कवि का सारा मेकअप बह गया। वो वापस अपनी असली काली रंगत में आ गई। अरे बाप रे, ये क्या देख लिया मैंने। कालू कौवा, गोरी, अब छोड़ भी दो ये गोरेपन का चक्कर। हमारे बच्चे जैसे भी हैं, हमारे दिल से हैं। प्यार रंग नहीं देखता। गोरी कवि ने भी मुस्कुराकर अपने बहू बेटे को गले लगा लिया और फिर सबने मिलकर खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताई, बिना रंग भेद के, बस प्यार के साथ। बहुत दूर एक हरा भरा जंगल था, जहाँ हर दिन चिड़ियों की चहचहाहट से सुबह होती थी। जंगल में हमेशा खुशियाँ थीं, लेकिन एक दिन सब कुछ बदल गया। आसमान में काले बादल छा गए, हवा जोरों से चलने लगी, पेड़ झूमने लगे और अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हो गई। अरे बाप रे, ये तो बहुत भयंकर बारिश है। मेरा घोंसला तो टूट जाएगा। हरियाली तोती, रानो, जल्दी कोई ठिकाना ढूंढो, वरना हम सब भीग जाएंगे। लेकिन जंगल की हर दिशा में पानी भरने लगा। छोटे छोटे घोंसले तिनकों की तरह बहने लगे। सारे पक्षी एक पेड़ के नीचे जमा हो गए। कालू कौवा, हमें कुछ करना होगा। अगर ऐसे बैठे रहे तो ठंड से मर जाएंगे। हमारा सुंदर जंगल सब बर्बाद हो रहा है। कुछ तो करना होगा। बारिश की धार इतनी तेज थी कि मिट्टी खिसकने लगी, पेड़ गिरने लगे। सभी जानवर इधर उधर भाग रहे थे। रानो की आंखों में आंसू आ गए। रानो चिड़िया, हमारा घर, हमारी दुनिया, कहीं सब कुछ खत्म न हो जाए। इसी बीच मिठू टोटा ने एक आइडिया दिया। सुनो, पुराने पीपल के पेड़ के नीचे एक बड़ा सा गड्ढा है, वहाँ हम सब सुरक्षित रह सकते हैं। चलो। सबने हिम्मत जुटाई। तेज बारिश और तेज हवाओं से लड़ते हुए रानो, हरियाली, मिठू टोटा, कालू और गोरी दौड़ते भागते वहां पहुँचे। गड्ढे के पास पहुंचकर सभी थक कर गिर पड़े, पर कम से कम अब वो बारिश से बचे हुए थे।
हरियाली तोते, अब क्या करेंगे? कब तक यूं छुपे रहेंगे? गोरी कवि, हमें हार नहीं माननी चाहिए। बारिश चाहे जितनी भी तेज हो, एक दिन सूरज फिर निकलेगा। गोरी ने अपनी प्यारी आवाज में एक कविता सुनानी शुरू की। गोरी कवि। बादल गरजे, पानी बरसे, पर हिम्मत से ना दिल डर से। टूटे तिनके, उड़े आशियाने, पर न टूटे सपनों के गाने। गोरी की कविता ने सबके मन में फिर से आशा जगा दी। कालू कौवा। जैसे पुराने पंख झड़ते हैं और नए उगते हैं, वैसे ही ये मुश्किल भी चली जाएगी। रात भर बारिश होती रही, लेकिन सुबह जब सूरज निकला, जंगल ने नई चमक पकड़ ली थी। पेड़ों पर नए पत्ते थे, हवा में मिट्टी और फूलों की भीनी भीनी खुशबू थी। सूरज निकलने की हल्की धुन, चिड़ियों की हल्की चहचहाहट। रानू, हरियाली, मिठू टोटा, कालू और गोरी बाहर निकले। उनका घोंसला अब नहीं था, पर उनका साथ था, उनकी हिम्मत थी और उनके सपने थे। हम फिर से अपना घर बनाएंगे, और इस बार पहले से भी सुंदर। सबने मिलकर तिनका तिनका जोड़ना शुरू किया। मिठू टोटा ने रंगीन फूल लाए।